अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल लाइफस्टाइल विद परवीन। आज हम बना रहे हैं एक होम रेमेडी जो कि बहुत अच्छी है गला, नज़ला, ज़ुकाम और खांसी के लिए बहुत मुफीद है। तो आते हैं अज़्ज़ा की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पुदीना है, कुछ टहनियाँ हैं, दालचीनी की स्टिक्स हैं, ये 3 टेबलस्पून गुड़ है, सब्ज़ चाय है 1 टेबलस्पून, कुछ काली मिर्चें हैं, ये काला नमक है और ये कुछ सब्ज़ इलायची है, ये लेमन ग्रास है 1 टेबलस्पून। और इसके अलावा आप नमक इनके अदरक और लहसुन भी इसमें डाल सकते हैं, वो आपकी मर्ज़ी है, उससे ज़्यादा अच्छा हो जाएगा। आप ज़रूर इस्तेमाल कीजिएगा क्योंकि मेरे हस्बैंड का बीपी हाई हो जाता है, इसलिए मैंने वो नहीं यूज़ किया, लेकिन हम अपने लिए वो ज़रूर अदरक और लहसुन ज़रूर डालते हैं कहवे में। ये कहवा बहुत अच्छा है खांसी के लिए, नज़ला ज़ुकाम के लिए। 3 कप पानी मैंने रखा है, बॉयल हो गया है। अब इसमें सब कुछ डाल के हम इसको 4 से 5 मिनट उबालेंगे, उबलने देंगे। जब उबल जाएगा तो इसको अब यहाँ पर 3 से 4 मिनट हो गए हैं, हम गैस बंद कर दिया है और उसके कहवे को इनके ढक्कन दे के बंद कर दिया है और 2 मिनट हम बंद रखेंगे। इसके बाद हम खोलेंगे और इसको अच्छे से छान लेंगे है। अगर चीनी कम है तो और गुड़ डाल सकते हैं, आपकी अपनी मर्ज़ी है, कम ज़्यादा कर सकते हैं। और ये छान के आप आधा कप कहवे का ज़रूर पिएं। ये सर्दी से बचाता है, नज़ला, ज़ुकाम, खांसी और गले ख़राब के लिए बहुत मुफीद है। बच्चों को दें, छोटे बच्चे 1 साल का बच्चा है उसको 1 टेबलस्पून दें दिन में 3 मरतबा, और बड़े आधा आधा कप पिएँ दिन में 3 मरतबा। और अगर 4-5 साल का बच्चा है उसको दें 1/4 कप, मतलब चौथा हिस्सा कप का। तो वो बच्चे को 2-3 बार दें, माशाल्लाह से सर्दी बिल्कुल नहीं लगेगी, नज़ला ज़ुकाम बिल्कुल नहीं होगा, माशाल्लाह से बिल्कुल सही रहेंगे। और ये ज़रूर ट्राई कीजिएगा और हमें दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा। अपना भी बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।